है जिसे मैंने एक न्यू टैंक सेटअप करके दिया था। एंड आप देख सकते हो इसके साथ कितने सारे क्यूट बेबीज़ हैं। हाँ, हुआ तो लगे कि जितने भी मैंने प्लांट्स लगाए थे सारे के सारे इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिए और कुछ बचे हैं बस। अगर आप इस टैंक का फुल सेटअप देखना चाहो तो मुझे बताओ, मैं कमेंट करूँगा कैसे मैंने इसे बनाया था। एंड अगर आप चाहते हो कि इसके और भी अपडेट्स में दूँ तो देन सब्सक्राइब करो और कमेंट करना। फिर मिलता हूँ कभी अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।